पिला रहा हूँ। आप याद करें कौन सा परिंदा है, मुझे तो कौवे का लग रहा है। इसके बाल भी उतर रहे हैं। चलो पी रहा है, कितना गाय से प्यारा पी रहा है। यो पी नहीं रहा। गाय देखो, एक यस करें आप, ये क्या किसका परिंदा है देखें। और इसको मैं पानी पिला रहा हूँ और ये पानी पी नहीं रहा। ये देखें, इसको ऐसे पानी करते हैं और पिलाते हैं, पीता है।